इसमें पूर्व में जो घटनाएं हुई हैं और अभी मानसून बारिश का सीज़न शुरू हो गया है, तो इसमें सभी जो विद्यालय, मदरसे और आंगनबाड़ी के भवन हैं उन सबका सेफ्टी ऑडिट कराया जा रहा है। इसमें जो भी बिल्डिंग्स अनसेफ पाई जाएंगी उनमें जो संचालन है उसको बंद कराया जाएगा। इस वित्तीय वर्ष में 24-25 में लगभग 53 इस प्रकार के जो भवन हैं, बेसिक शिक्षा के जो स्कूल थे, उसमें जो अनुपयोगिक कक्ष या भवन थे उनको जो है ध्वस्त करा दिया गया है। और अभी लगभग 30 से अधिक भवन ऐसे और चिन्हित हैं। इसके साथ ही जिला स्तरीय जो है कमेटियां बना दी गई हैं, वो पूरे जनपद में आंगनवाड़ी, प्राथमिक विद्यालय, माध्यमिक विद्यालय और मदरसे जो हैं उनका सेफ्टी ऑडिट करेंगे। अगर कोई भी बिल्डिंग अनसेफ इसमें पाई जाती है तो उसका संचालन बंद कराया जाएगा।